Guys, welcome back to another video 12 million 12M। आज हम एक और अनबॉक्सिंग आपके सामने लेकर आ रहे हैं। आप देखिए, ये अनबॉक्सिंग है अमेज़न। ये सब ड्रेस वगैरह, ये चलो हम इसको खोलते हैं। चलो इसको ओपन करते हैं यहाँ से। देखिए, हमने इसको ओपन कर लिया है और ये यहाँ पे कुछ नहीं है सब। ये क्या है? ये बिल वगैरह है, इसको साइड में रखते हैं अभी। और हम देखते हैं, ये है हमारी RC मॉन्स्टर ट्रक। चलो अब हम इसको ओपन करते हैं। इसको अभी हम बाहर निकालते हैं। हमने इसको बाहर निकाल लिया और ये कुछ इस तरह से है। ये है फुल फंक्शन रेडियो कंट्रोलर, ये बाकी हाई स्पीड, ये और ये सब इधर। ये है हमारी मॉन्स्टर कार। ये देखिए, ये सब इधर इसके अंदर के पार्ट्स वगैरह, ये सब। हमने जो ग्रीन कलर मंगाया है, इसमें और भी कलर आते हैं। मैं इसकी आपको रेट बता देता हूँ। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी अमेज़न से। अगर आपको खरीदना है, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये देखिए, चलो हम इसको ओपन करते हैं। देखिए, हमने इसको ओपन कर लिया। अब इसको कार को निकालते हैं बाहर। निकल जाओ। चार्जर है इस तरह से, और इसके सेल, ये इसका रिमोट है, और ये है हमारी RC कार। चलो हम इसको खोल कर आपको चालू करके बताते हैं। ये देखिए, हमने इसको बॉक्स में से निकाल लिया। इसको बहुत डिफिकल्टी पड़ी। ये देखिए, इसके मुख भी रह गए, निकले नहीं, पता नहीं कैसे निकलेंगे। निकलवानी पड़ेगी किसी से। मेरे से तो निकल नहीं रहा, बहुत टाइम लगा इसमें। ये देखिए, अब हम इसको यहाँ से ओपन होता है, ये यहाँ से ये ओपन होता है, इसमें वाले साइड डालते हैं, और उसके बाद यहाँ से ये ओपन होता है, इसमें साइड डालते हैं। मैं भी आपको डाल के बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद और आपको मैं इसको फिर ट्रायल के। ये देखिए, कुछ इस तरह से इसमें लाइटें जलती है। यहाँ से इसका ऑन ऑफ का बटन है, ये इसके ऑन ऑफ का बटन है। ये यहाँ से अभी ऑन है, अभी ऑफ कर देते हैं। उसके बाद हम अभी इसमें वो डाल देते हैं। ये इसका, ये देखिए एक टायर इसका ये पीछे लगा हुआ है। ये सॉकर भी है इसमें, और ये सब, ये 4 टायर इसके बहुत बड़े बड़े। और ये इसका रिमोट है। अभी इसमें रिमोट में इसके सेल डाल के जब आपको दिखाते हैं। तो मैं सेल डाल लिया, और ये इसका ऑन ऑफ का बटन है। ये यहाँ से ऑन होके ये कार भी ऑन हो गया। और ये इस तरह से, और इसको अगर हम इस तरह घुमाते हैं तो ये उस साइड खिंच जाएगा। ये इसके व्हील का टर्न का वो है ये। चलो हम इसको आपको बाहर ले आके दिखाते हैं, इसके बाहर ट्राई करते हैं।
अच्छी लगी है। अगर आपको बाय करनी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाके इसको बाय कर सकते हैं।